Dear students, today we are going to do 10th standard chapter 10, science 2, disaster management. Hi. Disaster management. Disaster means destruction, damage, loss, calamity, incident, event which is uncertain or planned. Accidents. So these are the few meanings for disaster. Okay? Disaster is a negative word. Now what is management? Management refers to positive word. Management is a positive word that reminds you about arranging the solutions by planning. Arranging the various solutions which are available or which we are planning to bring into action. That is called management. To manage the things, okay, to manage the situation. Whenever some kind of loss or damage happens at that situation, how do we handle or tackle the situation? That is called management, disaster management. So dear students, in this chapter, in this lesson, we are going to see types of disaster, okay? We will see how to be safe from such disaster. We are going to see what are the government authorities which helps in disaster. We are going to see what are the various problems or effects of disaster. How can we overcome? How can we manage post disaster? What to do pre-disaster? Creating awareness. So there are different things to be learned in this chapter, types of disaster, how to be well planned, well prepared before the disaster, what are the actions to be done, what are the government authorities which we are going to see in this lesson, which helps in different types of disasters. Before disaster, what are the things to be done in different organizations, institutions, and at different levels by different authorities.
what are the things to be done after the disaster when it takes place? So there are various losses occurring. So how to handle such situation and save people, property, life, informations, okay? When, how to handle situation in different manner, like if it is artificial disaster, there are different methods. If it is a natural disaster, there are different methods to be handled. So let's see. First of all, you will read the lesson, try to understand by yourself. Secondly, if you find any difficulty, you watch the video. Third, read the questions given in your textbook and then try to find the solution. Create a solution or answers from your book. Again, if you have any doubt, you go to the digest, refer the answer so that you can frame your own word sentences. Then you will be able to write the answers in the exam. But now, let's move further and try to understand each and every aspects given in the lesson. सो डियर स्टूडेंट, जैसे कि हम बात कर रहे हैं डिज़ास्टर मैनेजमेंट लेसन की, जिसमें हमने समझा कि क्या क्या हमें इसमें सीखना है. तो सबसे पहले तो पेज नंबर 109 पर आपकी टेक्स्ट बुक में ये डिज़ास्टर मैनेजमेंट का डेफिनेशन दिया हुआ है और इसके बारे में बताया गया है. जैसे कि मैंने आपको बताया कि बहुत ही ह्यूज डिस्ट्रक्शन होता है, डैमेज होता है लाइफ प्रॉपर्टी, और ये जो भी कुछ इंसिडेंट होता है वो सडन होता है, अचानक. सो इट इज़ अनप्लान्ड अनसर्टन इवेंट दैट अकर्स इन द नेचर और इन सोसाइटी. सो एज आई टोल्ड यू, देर आर टू टाइप्स ऑफ डिज़ास्टर, मैन मेड एंड नेचुरल. सो ये सारी इंसिडेंट्स होते हैं जिसकी वजह से डिज़ास्टर अकर होता है, तो जिसका असर क्रॉप्स पे पड़ता है, लैंड पे पड़ता है, सॉइल पे, पोल्यूशन होता है, और जो हमारी डेली लाइफ होती है वो डिस्टर्ब हो जाती है. इवन इकोलॉजी में बैलेंस डिस्टर्ब होता है. यहाँ पे पिक्चर्स दिया हुआ है ताकि हम पहचान सकें कि अलग अलग डिज़ास्टर क्या होता है. ये डैम का सीन है कि ओवरफ्लो हो रहा है, ये रेलवे ट्रैक्स भर गए हैं, ये ट्रेन एक्सीडेंट्स हैं. ये ट्रेन एक्सीडेंट हुआ क्यों? क्योंकि ये ट्रैक देख सकते हो आप कि ये ट्रैक ज़मीन में लैंडस्लाइड की वजह से वो अंदर घुस गई है, ज़मीन के अंदर ट्रेन चली गई है. यहाँ पे आप देख सकते हो कि अर्थक्वेक आया है, वाटर टैंक था वो गिर गया है. ठीक है, तो इस तरह के डिस्ट्रक्शंस हम देखने के देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करने के लिए दिया गया है. टाइप्स ऑफ डिज़ास्टर नेक्स्ट है, जिसमें बताया गया है कि मैन मेड और नेचुरल. ये दोनों नेचुरल डिज़ास्टर्स हैं, ये मैन मेड है. तो उसके टाइप्स बताए गए हैं क्या क्या हो सकता है. जो अर्थ से रिलेटेड होगा, जियोलॉजिकल, अर्थ को वोल्केनो, सुनामी, लैंडस्लाइड, लैंडफॉल, इरोजन, अल्कलाइनाइजेशन, फ्लडिंग एक्सेट्रा. एटमॉस्फेयर से रिलेटेड होगा तो हॉट एंड कोल्ड वेव, स्नो स्टॉर्म, स्नोफॉल, साइक्लोन, हिल स्टॉर्म, ड्रॉट, फ्लड, मीटराइट, सन स्पॉट्स एट्सेट्रा. वैसे बायोलॉजिकल मीन्स लिविंग बीइंग, प्लांट्स और एनिमल्स से रिलेटेड जो डिज़ास्टर्स हो सकते हैं. अभी फ़िलहाल जो चल रहा है वो वायरस का ज़माना चल रहा है, तो फंगल, वायरल या फिर प्लांट एनिमल रिलेटेड कोई भी डिसीज़ या कोई प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है जिससे ह्यूमन लाइफ या नेचर में डिस्टर्बेंस क्रिएट होगा. मैन मेड, जैसे कि हम जानते हैं कि इंसान भी अपनी अपनी अलग अलग ऑब्जेक्टिव्स को लेकर कुछ ना कुछ गलत काम करते रहता है, चाहे वो डिस्कवरी इन्वेंशन हो या तो कुछ साइंटिफिकली स्ट्रेंज करने की कोशिश, या तो कोई पावर गेन करना हो, लोगों के अंदर थ्रेट पैदा करना हो, तो अलग अलग कॉज की वजह से, अलग अलग रीज़न की वजह से सबका अलग अलग टाइप्स दिया है डिज़ास्टर का. पॉइजनस गैसेस रिलीज होती हैं, एटॉमिक टेस्ट होता है, अनप्लान्ड एक्शंस, एक्सीडेंट्स होते हैं,
और इंटरनेशनल लेवल पे वॉर होता है, फायर, बॉम्ब ब्लास्ट, फोर्स माइग्रेशन। माइग्रेशन मतलब एक जगह से दूसरे जगह पर लोगों को भेजा जाता है। जैसे कोरोना चल रहा है तो इस पीरियड में लोगों को एक एक राज्य से दूसरे राज्य में, एक देश से दूसरे देश में ज़बरदस्ती भेज दिया जाता है, क्योंकि वहाँ पर या तो फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है या तो लोग रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेना चाहते। टेररिज्म, आतंक, रेप्स, चाइल्ड लेबर, ये सब ह्यूमन मेड है, इंसान ने ये सब प्रॉब्लम्स क्रिएट की हैं, तो ये भी एक तरह का डिज़ास्टर है। ये था पेज नंबर 110। नेक्स्ट पेज पे जाते हैं। नेक्स्ट पेज पर इफ़ेक्ट्स ऑफ डिज़ास्टर, इसके असर क्या क्या होते हैं। इसके असर बहुत तगड़े तगड़े होते हैं। बाढ़ आ जाना यानी फ्लड, ब्रिज टूट जाते हैं, समंदर के किनारे के जो इलाके हैं वो भर जाते हैं बाढ़ से, या नदियों के किनारे जो हैं वो भी फ्लड से इफ़ेक्ट हो जाते हैं। खाने का शॉर्टेज हो जाता है, शॉर्टेज ऑफ फूड होता है, घर गिरते हैं, ज़मीन पे क्रैक्स आ जाता है, अर्थक्वेक आते हैं, फॉरेस्ट फायर होता है जिसकी वजह से नेचर काफ़ी डिस्टर्ब होता है। ये एक्चुअली क्या होता है कि अगर डिज़ास्टर किसी भी कंट्री में हुआ तो वहाँ की जो इकोनॉमी है वो पक्का उस पर असर पड़ेगा। इकोनॉमी मतलब जो भी पैसे की ताकत है, पावर है, पैसों से रिलेटेड, वो किसी भी नेशन का कम हो जाता है, ठीक है, और जिसकी वजह से और भी रिलेटेड प्रॉब्लम्स क्रिएट होते हैं फ्यूचर में। और लैंड, क्योंकि किसी भी देश का कोई एक कोना अगर नुकसान होता है तो उसको बनाने में काफ़ी टाइम, काफ़ी पैसा, काफ़ी मैन पावर लगता है, और वो टूट जाए, ख़राब हो जाए तो फिर से बनाने में काफ़ी रिहैबिलिटेशन करने में, रेस्क्यू करने में प्रॉब्लम होती है, और सिटीजन्स को नुकसान होता है तो लोगों को पता भी नहीं होता ठीक ढंग से कि क्या प्रॉब्लम हुई है और उसके लिए क्या सॉल्यूशंस है। तो जो हमारे सरकारी कर्मचारी हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए बहुत ही दिक्कत होती है ऐसे सिचुएशंस में जहाँ पे गवर्नमेंट को ब्लेम किया जाता है कि कुछ कर नहीं पा रही है। तो अभी एग्जांपल है कि अगर किसी देश के किसी स्टेट में फ्लड आ जाता है तो उसमें गवर्नमेंट का कोई मिनिस्टर या गवर्नमेंट के कोई पार्टी वहाँ जाकर तुरंत का तुरंत तो कुछ कर नहीं सकती, क्योंकि उनकी खुद की लाइफ है, उनकी खुद की जिम्मेदारियाँ हैं, खर्चे हैं, खुद के मतलब उनके डिपार्टमेंट के, तो ये सारी चीज़ें एक साथ में मैनेज नहीं हो पाती हैं। लेकिन अलग अलग डिपार्टमेंट बनाया गया है इन सबको हैंडल करने के लिए। तो ये था इफ़ेक्ट्स ऑफ डिज़ास्टर, ठीक है। आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे एक चार्ट दिया है डिज़ास्टर का, जो चार्ट ये शो करता है कि उसके इफ़ेक्ट्स कहाँ कहाँ पे होते हैं और किस तरह के लोग इसमें इन्वॉल्व होते हैं सॉल्व करने में, ठीक है। इकोनॉमिक लेवल पे, सोशल लेवल पे, एनवायरमेंटल लेवल पे, एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोफेशनल लेवल पे, पॉलिटिकल लेवल पे, मेडिकल लेवल पे, हर जगह पे डिज़ास्टर प्रॉब्लम क्रिएट करता है। और लोग इसमें अलग अलग तरह से हेल्प भी करते हैं इस प्रॉब्लम से ओवरकम करने के लिए। गोइंग टू द नेक्स्ट पेज, पेज 112, नेचर एंड स्कोप ऑफ डिज़ास्टर। नेचर मतलब किस टाइप का डिज़ास्टर हो सकता है। प्री डिज़ास्टर फेज, एक तो डिज़ास्टर होने के पहले का सिचुएशन, दूसरा होता है वार्निंग फेज, तीसरा होता है एमरजेंसी, रिहैबिलिटेशन, रिकवरी फेज, रिकंस्ट्रक्शन फेज। तो जब भी डिज़ास्टर होता है तो उसमें इस 6 लेवल के ज़रिए हम चीज़ों को नॉर्मल कर पाते हैं। बहुत वक्त लग जाता है। टेकिंग इनटू कंसिडरेशन द नेचर एंड द स्कोप ऑफ डिज़ास्टर, ओनली 3 एस्पेक्ट्स ऑफ डिज़ास्टर आर इम्पॉर्टेंट फॉर कॉमन सिटीजन्स। मतलब अगर हम अपने बचाव को लेकर देखें या अपने रिहैबिलिटेशन को लेकर देखें तो स्टार्टिंग के जो ये 3 डिज़ास्टर हैं ये ज़्यादा ज़रूरी हैं आम आदमी के लिए। तीनों के बारे में यहाँ पे डिटेल दी है कि क्या होता है। अब बढ़ते हैं पेज नंबर 113 पे। पेज नंबर 113 पे यहाँ पे आप देख सकते हो कि 2014 का एक एग्ज़ाम्पल दिया है। ह्यूज लैंडस्लाइड हुआ था मालिन विलेज अंबे गांव पुणे में। तो ये एक स्कूल की फ़ोटो है कि पहले ऐसे था स्कूल, बाद में
इस तरह नष्ट हो गया, ये पहाड़ टूट के गिर गया है। तो इस तरह की घटनाएं हम टीवी न्यूज़ पे या वीडियोस में देखते रहते हैं सोशल मीडिया पे। तो इसमें लोगों को डर पैदा होता है अलग अलग टाइप का कि कैसे क्या हो सकता है, क्या हो गया है, कैसे बचेंगे। अनदर सच थ्रेट टू ह्यूमन बींग इज़ फ्रॉम एटमिक एनर्जी प्लांट्स। ये जो एटॉमिक एनर्जी प्लांट्स होते हैं जहाँ पे बिजली बनाई जाती है बारूद से बिजली बनाई जाती है, मतलब ब्लास्ट करके उसमें से रेडिएशंस होते हैं, फिर इलेक्ट्रिक एनर्जी उसमें क्रिएट की जाती है। तो कभी कभी क्या होता है, रेडिएशंस लीक हो जाता है और एटॉमिक एनर्जी प्लांट में डिज़ास्टर हो सकता है। रशिया में चेर्नोबिल एक जगह है जहाँ पर इस तरह का ब्लास्ट हुआ था और उसका बुरा असर बहुत लंबे सालों तक होता है और आज भी उसके लोगों को नुकसान हो रहा है। द एटॉमिक एनर्जी प्लांट वॉज ओनली यूज फॉर इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन। नाउअडे मैनी कंट्रीज आर इक्विप्ड विद एटॉमिक एनर्जी। हर देश के पास में अपना अपना एटॉमिक एनर्जी प्लांट है, तो हर देश में बड़ा बड़ा रिस्क होने के चांसेस हैं। ठीक है, सो इम्पॉर्टेंस ऑफ डिजास्टर मैनेजमेंट हैज़ बिकम अ वाइटल वेरी इम्पॉर्टेंट फॉर ईच एंड एवरी कंट्री कि हम उसके लिए अलग अलग डिज़ास्टर के लिए तैयार रहें। और हर सिटीज़न के लिए ये ज़रूरी है कि वो गवर्नमेंट के डिज़ास्टर प्लान को समझे और मैनेज करने में हेल्प करे। इसी वजह से अलग अलग सॉल्यूशंस और आइडियाज़ डेवलप होके गवर्नमेंट के पास से आते हैं और उस पर लोगों को, ताकि उस पर एजुकेट किया जा सके और वो लोग तैयार रह सके प्रॉब्लम आने के पहले। डिज़ास्टर मैनेजमेंट ये क्या होता है उसके बारे में बताया है और प्रोसेस कैसे स्टार्ट होता है, उन लोगों का जो ऑब्जेक्टिव है यानी क्या उद्देश्य है, क्या करना चाहते हैं डिज़ास्टर मैनेजमेंट वाले, वो यहाँ पे दिया गया है। लेट्स गो टू पेज नंबर 114। इस पेज पर आप ये छोटे से ब्लॉक में देखेंगे कि प्री डिज़ास्टर मैनेजमेंट यानी ये जो टीम होती है वो डिज़ास्टर के पहले की टीम है और वो उनकी तैयारी क्या क्या होती है। ये पोस्ट डिज़ास्टर मैनेजमेंट है कि डिज़ास्टर हो गया उसके बाद कैसे चीज़ों को हैंडल किया जाएगा, तो ये टीम पूरे ये स्टेप्स फॉलो करती है। यहाँ पे एक आप चार्ट देख रहे हैं जिसमें इस तरह का एक साइकिल बना हुआ है। ठीक है, तो मेन एस्पेक्ट्स ऑफ डिज़ास्टर मैनेजमेंट साइकिल, तो जो ज़रूरी चीज़ें हैं मैनेजमेंट टीम की वो कैसे शुरू होता है, तो यहाँ से आप देख सकते हैं प्रिपेरेशन, रिडेम्पशन, प्रिपेयर्डनेस, इम्पैक्ट ऑफ डिज़ास्टर, रिस्पॉन्स, रिसर्जेंस, रेस्टोरेशन। मतलब एक प्रॉब्लम होने के पहले तैयारी, होने के बाद का सिचुएशन उसको हैंडल करते जाना, फिर से आके स्टेप कैसे वो फिर से चीज़ें नॉर्मल हो जाएंगी और सारे स्टेप बाय स्टेप से हम फिर से आगे बढ़ सकते हैं, उसके बारे में ये चार्ट दिया है। नेक्स्ट पेज नंबर 115। इस पेज पर हम देख सकते हैं कि ये रिड्यूस पोर्शन होने की वजह से इसको कट कर दिया गया है। स्ट्रक्चर ऑफ डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी। डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी मतलब वो डिपार्टमेंट, वो लोग जो डिज़ास्टर को मैनेज करते हैं। तो इसका जो चार्ट है ये कैंसिल किया गया है। डिस्ट्रिक्ट डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी। हर एक नेशन में छोटे छोटे डिस्ट्रिक्ट्स होते हैं, जैसे पहले कंट्री आती है, फिर स्टेट आता है, फिर सिटी आता है, फिर टाउन आता है, फिर म्युनिसिपैलिटी एरिया आता है, तालुका आता है, फिर विलेज आता है। तो विलेजेस को मैनेज करने के लिए अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स होते हैं। ठीक है, छोटे छोटे टाउन्स को मैनेज करने के लिए डिस्ट्रिक्ट होते हैं। तो डिस्ट्रिक्ट डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी। अब एक कंट्री में एक, दो या दस डिपार्टमेंट हो के पूरे कंट्री में कहीं पे भी प्रॉब्लम हो तो उसको सॉल्व कर लेंगे, ऐसा तो पॉसिबल नहीं है। इस वजह से हर डिस्ट्रिक्ट में ये अथॉरिटी होनी चाहिए, उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है, जो कलेक्टर की प्लानिंग से चलता है। कलेक्टर मीन्स IAS ऑफिसर, उसकी प्लानिंग से ये मैनेजमेंट चलता है। गोइंग टू द नेक्स्ट पेज, दैट इज़ 116। इस पर हम देखेंगे कि डिस्ट्रिक्ट वाइज डिज़ास्टर कंट्रोल यूनिट।
ये भी एक यूनिट है, यूनिट मतलब टीम, जिसकी वजह से वो डिजास्टर को मैनेज करते हैं और ये लोग तुरंत काम करते हैं। क्यों? क्योंकि लोकल में अगर कोई प्रॉब्लम हो गई, मान लो आपके एरिया में लोकल में कोई प्रॉब्लम हुई, तो लोकल के लोग ही ज़्यादा हेल्प कर सकते हैं और लोकल अथॉरिटी जो है उसी की जिम्मेदारी भी सबसे पहले बनती है। सो दैट इज़ वाई इट्स वेरी मच इम्पॉर्टेंट दैट लोकल पीपल एंड लोकल अथॉरिटीज़ आर वेल ऑर्गेनाइज एंड वेल प्लान्ड अथॉरिटीज़, सो दैट दे कैन टेक द एक्शंस केयरफुली एंड विद इन गिवन पीरियड ऑफ टाइम। क्योंकि जल्दी जल्दी इमरजेंसी में अगर काम नहीं आया या एक्शंस नहीं लिए गए तो नुकसान हद से ज़्यादा हो सकता है, या लोगों की जो जान है वो ज़्यादा से ज़्यादा जा सकती है। तो इसीलिए लोकल अथॉरिटीज़ को प्रिपेयर करना ज़्यादा ज़रूरी होता है, फिर बाद में बड़े बड़े लेवल पे एक एक स्टेप ऊपर से हेल्प आना शुरू होती है, जैसे नीड होती है उस हिसाब से। ठीक है, यहाँ पर देखो अलग अलग ऑर्गेनाइजेशंस के नाम दिए हैं, ये सब इंटरनेशनल लेवल के हैं, ये डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए काम करते हैं। हु डज वॉट, कौन क्या करता है, अभी हम हर देश में ऐसा बनाया गया, हमारी कंट्री में बनाया गया है आपदा सेवा सते, आपदा सेवा, आपदा मीन्स डिजास्टर, नेशनल डिजास्टर रिस्पॉन्स फोर्स, ये एक ऐसी टीम है। मान लीजिए कि ये सोल्जर्स हैं जो डिजास्टर के टाइम पे हेल्प करने के लिए आते हैं, इनको बुलाया जाता है, ये गवर्नमेंट अथॉरिटीज़ हैं। सो इनके बारे में ये इन्फॉर्मेशन्स हैं कि कहाँ पर कितने डिविजन्स हैं, कैसे हैंडल होता है, महाराष्ट्र क्या डिपार्टमेंट क्या है, यहाँ पे एक वर्ड दिया है पर्सनल, पर्सनल मत मीन्स पीपल और वर्कर्स। नेक्स्ट इज फर्स्ट एड, फर्स्ट एड के बारे में आपने सुना ही होगा, फर्स्ट मतलब पहला, एड मीन्स मदद, मेडिकल हेल्प, तो सबसे पहली मेडिकल हेल्प, हर घर में इसकी ट्रेनिंग होनी चाहिए, क्या रखना है फर्स्ट एड के बॉक्स में, कैसे उसको यूज़ करना है, हर बच्चे को, हर पेरेंट्स को, हर सिटीज़न को ये पता होना चाहिए कि फर्स्ट एड का इस्तेमाल कैसे होता है, वरना हम अच्छा करने के लिए जाते हैं और कुछ ना कुछ गलत हो जाता है, गलती हो जाती है, जिससे नुकसान हो सकता है। फर्स्ट एड एंड इमरजेंसी एक्शंस कैसे लिए जाते हैं, हमारे स्कूल के क्लासेस में ये सब पढ़ाया जाना चाहिए और इसके ऊपर ट्रेनिंग्स वगैरह छोटी छोटी मिलनी चाहिए ताकि अवेयरनेस बढ़ जाए। यहाँ पे आप कुछ साइंस देख सकते हो कि अलग अलग प्रोडक्ट पे, अलग अलग एरियाज़ में या किसी प्लांट में, किसी रिस्की जगह पर इस तरह के साइंस दिखाई दिए जाते हैं, तो इनसे हमें पता चलता है कि वहाँ पे कोई ना कोई खतरनाक क्रिटिकल चीज़ है और हमें सावधान रहना चाहिए। लोग यूं ही कहीं पर भी सिगरेट पीते हैं, कहीं पे भी कुछ भी बिजनेस करने के लिए आग जला के कोई ना कोई काउंटर चालू कर देते हैं कुकिंग का, और अलग अलग रीज़न से अननोइंगली या फिर जानबूझकर कोई ना कोई गलती कर देते हैं, जिसकी वजह से डिजास्टर होने के चांसेस रहते हैं। यहाँ पर आप देखिए कि आप डिजास्टर्स के कुछ पिक्चर्स दिखाए गए हैं और पूछा गया है कि आप कौन से प्रिकॉशंस लोगे इस तरह के डिजास्टर में। अभी ये क्या है, अर्थक्वेक आ रहा है, ठीक है, तो बिल्डिंग में क्रैक्स आ रहे हैं, गिरने के चांसेस हैं, तो ऐसे में क्या करना चाहिए, तो ये हमें पता है कि जब अर्थक्वेक आता है तो हमें पहले खुले मैदान में चले जाना चाहिए, लिफ्ट यूज़ नहीं करना चाहिए, सीढ़ियों का इस्तेमाल करना चाहिए, हमेशा अपने बाएं तरफ से चलना चाहिए, अपनी जान पहले बचाओ, फिर हो सके तो दूसरे की बचाओ, अगर भूकंप आ रहा है, आप घर के अंदर फंसे हो, तो दरवाजे के पीछे, बेड के नीचे या किसी स्ट्रांग ऑब्जेक्ट के बॉक्स के नीचे आप छुप जाओ, ताकि आपकी बॉडी सेफ रहे, बाद में आपको अगर कोई अथॉरिटी टीम बचाने की कोशिश करती है तो आपकी बॉडी मिल सके। तो पेड़ के नीचे नहीं खड़ा रहना चाहिए क्योंकि पेड़ टूट के गिर सकता है, खुले मैदान में चले जाना चाहिए, तो जितना पॉसिबल हो उतना अपने आप को बचाने की कोशिश। यहाँ पे फायर दिया है, आग से कैसे बचें, जब तक किसी चीज़ की इमरजेंसी में बचने की ट्रेनिंग ना मिली हो या आपको ढंग से बताया ना गया हो, तो आप अपने दिमाग से खुद को कोई भी सुना सुनाया या देखा हुआ ट्रीटमेंट ना लें,
ये तरीका बताया गया है कि कैसे हम किसी बेहोश आदमी को या गिरे हुए जो ज़मीन पर गिरा हुआ है उसको उठाकर किस तरह हम लेके जाते हैं, ये अलग अलग पोजीशंस पोस्चर्स दिया है कैसे हम उसको हेल्प कर सकते हैं। लेकिन इसकी भी ट्रेनिंग होती है, बिना ट्रेनिंग कोई गलती नहीं करना है, वरना क्या होता है कि हम बचाने जाते हैं किसी को इमरजेंसी में और नुकसान हो जाता है। तो इस तरह की एक्टिविटीज़ की जाती हैं लोगों को हेल्प करने के लिए डिज़ास्टर में। यहाँ पे भी एक चार्ट दिया है कि फर्स्ट एड का, यानी जो सबसे पहला प्राथमिक उपचार जिसको कहते हैं, उसका ऑब्जेक्टिव क्या होता है, उद्देश्य क्या होता है। उसका उद्देश्य अलग अलग होता है, जैसे कि जान बचाना, उसके बॉडी से कोई ब्लड का नुकसान ना हो और वो जल्दी से ठीक हो सके, अगर वो दर्द हो रहा है तो उसको दर्द से छुटकारा मिले, वो इमोशनली डिस्टर्ब ना हो और उसके कंडीशंस में सुधार हो सके, उसके पास अगर वो बॉडी में उसके खाना नहीं है, वो वीक महसूस कर रहा है तो कुछ खिलाया जा सके। तो अलग अलग ऑब्जेक्टिव होते हैं फर्स्ट एड देने के, ठीक है। क्योंकि क्या होता है कि एक्सीडेंट्स में बोन्स, बॉडी और ब्लड, ये सब लॉस होने का चांस होता है, तो हम जितनी सावधानी से सामने वाले को फर्स्ट एड देंगे उतना बचने का चांस उसका ज़्यादा होगा। लेट्स गो टू पेज नंबर 118। इस पेज पर आपको बताया गया कि फर्स्ट एड किट के अंदर क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए। ये इसमें भी बहुत सारे कंडीशंस हैं, मतलब चीज़ें तो बता दी गई हैं लेकिन उसका एक्सपायरी डेट, वो का कैसा मेटल है, क्या चीज़ है, नीडल है, वो ख़राब तो नहीं हुआ है, इस तरह उसका ध्यान रखना ज़रूरी है। और ये साफ़ सुथरा फर्स्ट एड बॉक्स होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट इज़ मॉक ड्रिल। मॉक ड्रिल का मतलब होता है कि ट्रेनिंग या एक्टिंग करना, जैसे कि हम दुर्घटना होती है और उस वक्त भाग दौड़ मचाते हैं, एकदम ही अनप्लान्ड और प्रिपेयर्ड नहीं रहते हैं, तो उससे और भी नुकसान होता है। जैसे कि बिल्डिंग के 10 फ्लोर की बिल्डिंग में किसी एक फ्लोर पर, किसी एक कमरे में और किसी एक रूम के अंदर आग लगी है, लेकिन वो सीन सुनने के बाद और देखने के बाद में पूरा 10 फ्लोर की बिल्डिंग वाले लोग परेशान हो जाएंगे। आग से कोई या शायद इक्के दुक्के को तकलीफ हो, लेकिन भागने की वजह से, जिसको हम बोलते हैं कि भगदड़ हो जाएगी, तो उसके वजह से लोग ज़्यादा परेशान हो जाएंगे और दब के मर सकते हैं, एक्सीडेंट्स हो सकता है, गिर सकते हैं, या आग बढ़ भी सकती है गलतियों की वजह से। तो इसके लिए वहाँ पर मॉक ड्रिल कराना बहुत ज़रूरी है। ऐसे में स्कूलों में, कंपनियों में, हॉस्पिटल्स में, पब्लिक प्लेसेस पे लोगों को ट्रेनिंग देना ज़रूरी है, कि उसी ट्रेनिंग को मॉक ड्रिल कहते हैं, कि जब वो इंसिडेंट हो रहा होता है तो आपको कैसे अपना माइंड, अपनी बॉडी और अपने आसपास की चीज़ों का इस्तेमाल करके उस घटना को कम किया जा सके, रोका जा सके, या जो लोग नुकसान झेल रहे हैं उस नुकसान को बचाया जा सके, ठीक है। तो इसी को मॉक ड्रिल कहते हैं। एग्जाम्पल, फायर एक्सटिंग्विशर यूज़ होता है आग लगने पर, ठीक है। और बहुत सारे लोग जो बड़े बड़े बिल्डिंग्स में फंसे होते हैं, तो उनके लिए फायर ब्रिगेड आती है क्रेन से के ज़रिए और सीढ़ियों के ज़रिए, जो हाई लैडर्स होते हैं, तो उनको यूज़ करके उनको फ्लोर से उतारा जाता है। इमरजेंसी में हेल्प करने को हम कहते हैं रेस्क्यू। रेस्क्यू मतलब मदद करना, लोगों को बचाना। ऑब्जेक्टिव ऑफ मॉक ड्रिल, क्या उद्देश्य होता है मॉक ड्रिल का, तो यहाँ पे बताया गया है कि इसमें जब हम मॉक ड्रिल करते हैं, यानी एक एग्जाम्पल के तौर पे, कि चलो अगर घर में कहीं पे छोटी सी आग लगी तो उस सिचुएशन में हम क्या करेंगे, तो एक खेल खेलते हैं। उस खेल में अलग अलग कैरेक्टर होता है, लोगों को अपना पता चलता है कि मेरी जिम्मेदारी क्या बनती है, कैसे हम उसको संभालेंगे, सिचुएशंस को कैसे संभालेंगे और कैसे बचेंगे, कैसे दूसरों को बचाएंगे, अपनी चीज़ों को कैसे बचाएंगे। तो यही ऑब्जेक्टिव होता है मॉक ड्रिल का। ये मॉक ड्रिल इमरजेंसी के पहले होना ज़रूरी है, और मॉक ड्रिल उसी चीज़ का किया जा सकता है जो इंसिडेंट ऑलरेडी हमने एक्सपीरियंस किया है और जिसके लिए हमने तैयारी की है। मॉक ड्रिल उस घटना का नहीं हो सकता जो आज तक घटी ही नहीं है। यहाँ पे कुछ बातें हैं जो याद रखने के लिए बहुत ज़रूरी है बच्चों को, सभी लोगों को।
डू नॉट क्योस एंड पुश ईच अदर वाइल यूजिंग स्टेयरकेस इन द स्कूल. स्कूल में एक दूसरे को धक्का नहीं देना है जब आप स्टेयरकेस यानी सीढ़ियों को इस्तेमाल करते हो. रिमाइंड इम्पॉर्टेंट हेल्प लाइन्स एंड यूज़ एज पर नीड. जैसी ज़रूरत है उस तरह की इमरजेंसी में उसी डिपार्टमेंट के सेंट्रलाइज्ड इमरजेंसी नंबर पे हमें कॉल करना है. बिना ज़रूरत इनको परेशान नहीं करना है, कॉल नहीं करना है. पुलिस के लिए 100, फायर फाइटिंग फोर्स के लिए 101, एम्बुलेंस के लिए 102 और डिज़ास्टर कंट्रोल के लिए 108. इसी तरह बच्चों को, लड़कियों को, फीमेल्स को, अपंग लोगों को हेल्प की ज़रूरत पड़े तो उनके लिए भी नंबर्स हैं जो आप गूगल कर सकते हो. फॉलो द ट्रैफिक रूल्स. हमें ट्रैफिक के नियम को फॉलो करना चाहिए. रोड के दोनों तरफ देखकर ढंग से रोड क्रॉस करना चाहिए, ज़ेब्रा क्रॉसिंग से. बिना अधिकार, जो भी चीज़ के मालिक हम नहीं हैं उस चीज़ को हाथ लगाने से दूर रहना चाहिए. किसी भी पड़ी हुई चीज़ को हाथ नहीं लगाना चाहिए. सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ आज के ज़माने में है अफवाह फैलाना. तो कभी किसी भी बात का अफवाह मत फैलाओ, छोटी बात क्यों ना हो, बड़ी बात क्यों ना हो. कुछ सुना, कुछ देखा, बस यहाँ वहाँ से मटेरियल जमा करके अपनी कहानी बना के लोगों में डर पैदा नहीं करना चाहिए. उससे कहीं ना कहीं हमें और सबको नुकसान होता है. और डू नॉट मेक क्योस एट क्राउडेड प्लेस. जहाँ भीड़ भड़क्का होता है वहाँ पर परेशानी क्रिएट नहीं करनी है किसी भी तरह की, कि जोर जोर से लोग चिल्लाने लग जाते हैं यहाँ बॉम है, बॉम है, क्या ज़रूरत है. और ज़बरदस्ती का किसी भीड़ भाड़ वाले इलाके में जाके रैली करना, लोगों को तंग करना, दादागिरी दिखाना या कोई भी रिलीजन के बेस पे शोर मचाना, ये सब चीज़ें हमें नहीं करना चाहिए. हर चीज़ को करने का, हर चीज़ के लिए एक नियम बना है और उस नियम को फॉलो करेंगे तो हमारे लिए और दूसरों के लिए, हमारे देश के लिए अच्छा है. तो इस तरह से इन बातों को ध्यान रखना चाहिए. आगे क्वेश्चंस दिया है, क्वेश्चंस भी बहुत इजी हैं. आप उसको चाहो तो खुद से भी सॉल्व कर सकते हो. ये लेसन इतना इजी था कि आप इसमें खुद के आंसर्स भी लिख सकते हो. यहाँ पे फोटो पिक्चर के हिसाब से क्वेश्चंस किया गया है तो आप उसको अपने ओन वर्ड्स में आंसर कर सकते हो. लेकिन फॉर आंसरिंग ईच एंड एवरी क्वेश्चन इन अ परफेक्ट मैनर, इन अ राइट मैनर, यू शुड गो थ्रू योर आंसर्स, योर नोट्स, योर डाइजेस्ट, सो दैट यू हैव गुड वर्ड्स विद यू एंड यू कैन राइट द आंसर्स प्रॉपरली. ओके, देयर आर सम साइंस गिवन. वी शुड अंडरस्टैंड व्हाट आर दोज साइंस फॉर. दिस इज स्टैंडिंग फॉर इरिटेशन. इफ देयर इज समथिंग, सम प्रोडक्ट विच इज इरिटेटिव, देन इट इज कॉल्ड एज इरिटेंट. टॉक्सिक, जहरीली चीज. एनवायरमेंट को जो नुकसान पहुंचाती है उसको बोलते हैं एनवायरमेंटली हैजार्डस. हेल्थ हैजार्ड, करोजिव, जलने वाले या फिर जंग लगने वाले. ऑक्सीडाइजिंग, ये ऑक्सीजन से भरा हुआ है और आग फैला सकता है. इन्फ्लेमेबल, जलनशील, जल सकने वाली चीज़. एक्सप्लोजिव, बारूद. कंप्रेस्ड गैस, ऐसी गैस जो एक बॉटल के अंदर प्रेशर से भर के रखी गई है. ठीक है, तो ये सब नाम हमें पता होना चाहिए, पिक्चर देख के एग्ज़ाम में ये आ सकता है. यहाँ पे एक चार्ट दिया है, प्रॉपर्टीज ऑफ डिज़ास्टर मैनेजमेंट. मॉक ड्रिल इज़ यूज़फुल. ठीक है, आप एक बार दो बार अगर इनके आंसर्स को पढ़ोगे तो ईजिली आप इसको सॉल्व कर सकते हो. इस तरह हमने ये चैप्टर खत्म किया. थैंक यू वेरी मच. गॉड ब्लेस यू. कीप प्रैक्टिसिंग, कीप रीडिंग एंड कीप इम्प्रूविंग योरसेल्फ.